अगले साल 1914 की गर्मियाँ फिर आई मगर इस साल ये ख़ानदान इंग्लैंड या फ्रांस नहीं जा सका उसकी वजह ये थी कि वर्ल्ड वॉर वन शुरू हो चुकी थी छुट्टियाँ तो थीं इन लोगों की तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना यूरोप जाने के बजाय हम इंडिया के अंदर ही रहते हुए दार्जिलिंग जाएँ और दार्जिलिंग जाकर हम अपने इंडिया में छुट्टियाँ गुजारें इतफाक़ ऐसा था के मोहम्मद अली जिना भी ऑलरेडी वहाँ पे पहले से मौजूद थे जो कि अपनी छुट्टियों को गुजार रहे थे यहीं दार्जिलिंग में पटेट फैमिली और मोहम्मद अली जिना का आमना सामना हुआ और इन लोगों ने अगले कई दिन बहुत अच्छे बहुत खुशगवार गुजारे रती भाई थी तो बहुत मजबूत और साथ ही मोहम्मद अली जना की पिछले साल तो वो फ़ैन बन ही चुकी थी दार्जिलिंग की इन खूबसूरत फ़जाओं में मोहम्मद अली जना जैसे मजबूत आशा वाले इंसान पर रतन पटेट की शख्सियत ने पहला बार यही किया बिल्कुल इसी तरह रतन पटेट जो कि कायद अजम यानी मोहम्मद अली जनाह की फ़ैन थीं उनके ऊपर भी पहला असर पहली सोच यहीं से स्टार्ट हुई जो आगे जाके इनकी शादी का बाइस बनी मोहम्मद अली जीना जो कि कतई जज्बाती नहीं थे और बहुत मजबूत आसाब के मालिक थे रत्ती के एक सवाल ने उनको झंझोड़ के रख दिया था और वो सवाल ये था आपने अब तक शादी क्यों नहीं की क्या आपको पूरे हिंदुस्तान में आपके जोड़ की कोई लड़की नहीं मिली ये वो पर्सनल सवाल था जिसको कायद अजम मोहम्मद अली जीना से कोई भी नहीं पूछता था अब यह पता नहीं कि उन्होंने किस अंदाज से किस एंगल से यह सवाल किया था कि मोहम्मद अली जिना अंदर से हिल गए मगर उन्होंने बड़े पुरसकून अंदाज में इसका जवाब दिया हाँ कोई भी नहीं ख़ास तौर तो पर मुसलमानों में तो बिल्कुल भी नहीं यहाँ पर मुसलमानों में तो बिल्कुल भी नहीं मुसलमान लफ्ज़ मुसलमान ये रखिएगा ये मैं आगे आपको डिस्कस करूंगा मुसलमानों में तो बिल्कुल भी नहीं यहाँ पर एक बात मलहूज़ खातिर रखनी बहुत ज़रूरी है कि बहुत सारे हिस्टोरियंस ने यह बात लिखी है और प्रूफ करने की कोशिश की है कि मोहम्मद अली जिना और रतन पटेट के बीच में इजारे मोहब्बत यहीं दार्जिलिंग में हो गया था जो कि कहीं से भी फिट बैठती नहीं है ये बात उसकी वजह यह है कि मोहम्मद अली जना जैसा मज़बूत आसाब वाला इंसान जिसका किरदार भी बख था और वो इमोशनल तो बिल्कुल भी नहीं होता था वो शख्सियत एक तरफ थी और दूसरी तरफ थी रतन पटेट जो कि बहुत ज़्यादा वेल स्पोकन थी बोल्ड थी अपनी उम्र से ज़्यादा मेचोर थी पॉलिटिक्स पे गुफगू करती थी और बड़े बड़े लोगों से भी मरूब नहीं होती थी और एक हद के अंदर रहते हुए वो चौदह साल की लड़की बहुत बेजिजगती ये दोनों मजबूत कैरेक्टर्स दोनों मजबूत शख्सियात थी मोहब्बत तो फौरन नहीं हो सकता हाँ मगर ये जरूर हुआ कि इन दोनों ने अपने अपने तौर पर कुछ ना कुछ सोचना समझना शुरू कर दिया था और इसकी शुरुआत यहीं से ही हुई थी और दार्जिलिंग की ये कई दिनों पे मुहित मुलाकातें जो थीं इन्होंने आगे आने वाले वक्त में इनको फैसला लेने पर मजबूर कर दिया था दार्जिलिंग में ये छुट्टियाँ गर्मियों में गुजारी गई थी इन गर्मियों से लेके यानी समर वेकेशन से लेके दिसंबर में क्रिसमस के छुट्टियों के दरमियान इन दोनों में मुलाकात हुई या नहीं हुई तारीख इस मामले पर बिल्कुल खामोश है मोहम्मद अली जिन्ना के एक बहुत अच्छे बुजुर्ग दोस्त थे 69 नाइन ईयर्स ओल्ड फिरोज शाह मेहता जो कि कांग्रेस के बानियों में से थे और एक बहुत अच्छे बैरिस्टर भी थे मोहम्मद अली जिन्ना क्योंकि बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड और साफ गो थे सच बोलने पर यकीन रखते थे तो फिरोज शाह मेहता जो बहुत जहाँीदा इंसान थे वो मोहम्मद अली जिन्ना को पर्सनली बहुत पसंद करते थे और मोहम्मद अली जिन्ना की वो सियासत में भी और वकालत में भी उनकी रहनुमाई करते थे ये दोनों दोस्त अपने एक तीसरे दोस्त बेंजामिन के साथ हर साल क्रिसमस की छुट्टियों में मिलते थे और ये मुलाकातें होती थी पूना में क्योंकि फिरोज शाह मेहता पूना में रहते थे ये तीसरा कैरेक्टर बेंजामिन इसके भी बारे में मैं आपको बताता हूँ ये भी बड़ा ज़बरदस्त हिस्ट्री का कैरेक्टर है और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के बेहतरीन दोस्तों में से एक था और ये दोस्ती काफ़ी अरसे तक इनकी कायम रही जबकि फिरोज शाह मेहता उन्नीस सौ पंद्रह में उनका इंतकाल हो गया था उनकी वफात हो गई थी यानि इस मुलाकात के बाद उनके उनकी मोहम्मद अली जना से मुलाकात नहीं हो सकी थी और उसमें उसके बाद यानी नाइनटीन फिफ्टीन में इनकी डेथ हो गई थी ये टाइम में क्रिसमस की छुट्टियां जो कि डिसंबर नाइनटीन फोटीन में हुई थी मोहम्मद अली जिला पूना पहुंचे थे इनके घर पूना में इन दोनों के तीसरे मुश्तरका दोस्त बेंजामिन गाय हॉर्निमन वो भी पहुंचे ताकि ये तीनों दोस्त अपनी छुट्टियां गुजार सकें बेंजामिन गाय हॉर्निमन मोहम्मद अली जिना और फिरोज शाह मेहता ये तीनों गैर शादीशुदा थे इसलिए अपनी छुट्टियां दिसंबर में खूब इंजॉय करते थे आपस में मिलते गप्पे आँखते घूमते फिरते जो इनसे बन पड़ता वो लोग करते थे बेंजुमिन गाय हॉर्नीम के बारे में ये मैं बताता चलूँ कि ये उस वक्त के मशहूर तरीन अखबार जो कि इंडिया का मशहूर अखबार था बम्बई क्रॉनिकल्स उसका मुदीर आला था यही वो शख्स था जिसने वाला बाग के अंदर जो मैसेकर हुआ था उसको हाईलाइट करके उसकी सच्चाइयों को दुनिया के सामने ला कर रख कर अपने ही ब्रिटिशर्स को ब्रिटिश सोल्जर्स को ख़ास तौर तो पर उस जनरल को नंगा कर दिया था और इस जनरल डायर को अपने ही लोगों के सामने नंगा करने के चक्कर में इसको भारत से बाद में मुल्क बदर कर दिया था 1919 में, में जुम्मन गाय हॉनेमन के इस मुख्तसर से तारुफ के बाद हम वापस आते हैं पूना 1914 में जहाँ पे फिरोज शाह महा मोहम्मद अली जुना और हॉनिमन ये तीनों अपनी छुट्टियों को एंजॉय कर रहे थे ये तीनों दोस्त चूंकि गैर शादी थे और आपस में बहुत मिलते मिल थे और दिसंबर में तो लाजमी एक दूसरे के साथ बैठक लगाते थे और अपनी छुट्टियां एक साथ गुजारते थे ये तीनों दोस्त जो कि गैर शादीशुदा थे और आपस में बहुत मेल मिलाप रखते थे मुलाकातें रबे रखते थे खास तौर तो पर दिसंबर की छुट्टियां तो इन तीनों की हर साल एक साथ ही गुजरती थी तो इनके सर्कल के बाहर के लोग खास तौर तो पर जो शादीशुदा थे वो इनसे बड़े जयालस होते थे और इन तीनों के एक मशतरका दोस्त थे मिस्टर अलहाना जो कैद अजम के भी बहुत करीबी साथी थे और कैद अजम पे लिखी गई अवलिन किताबों में उनकी भी कई किताबें शामिल हैं, जो कैदम की जिंदगी के ऊपर लिखी गई थी तो मिस्टर ने अंदाज में इन तीनों का नाम दिया थ्री बहुत मशहूर की पटेट खानदान पूना आया यहीं पर रती को पता चला कि मोहम्मद अली जिना भी यहीं पर मौजूद है तो इनकी फिर मेल मुलाकातों का सिलसिला यहीं पर ही शुरू हुआ और यही मेल मुलाकातें मोहब्बत ने भी तब्दील यहीं थी। और इजहार मोहब्बत की पहल रती ने की थी और इस बात पर तमाम के तमाम मौरखिन बज़द हैं कि मोहम्मद अली जना क्योंकि रोमानवी अंदाज से यानी रोमांटिक मूड से बहुत दूर थे वो इजहार मोहब्बत में पहल कर ही नहीं सकते थे क्योंकि उनके अंदर ये जज्बातीत नहीं थी तो सब ने ये माना है कि रती क्योंकि एक, एक एग्रेसिव बिहेवियर की थी वो हर चीज का डिसीजन ले लेती थी, थी। तो मोहम्मद अली जिना से इजहार मोहम्मद रत्ती पटेट ने या रतन पटेट ने ही किया था इस सारे मामले को इंडियन मशहूर राइटर मशहूर शख्सियत मोहतरमा शीला रीडी ने अपनी किताब मिस्टर एंड मिसिस जिना में कवर किया है शीला रीडी की ये किताब मिस्टर एंड मिसेज जिना द मैरिज दैट शॉकड इंडिया ये जरूर पढ़ना चाहिए और इस किताब ने उनकी उस टाइम फ्रेम को काफ़ी हद तक कवर किया है मुझे मोहम्मद अली जना रतल का एक वाक़ जो कि आज से यानी 1914 से 19 साल पहले वाक हुआ था वो याद आया है ये वो वक्त था जिस वक्त 1895 के अंदर मोहम्मद अली जना मौजूद थे इंग्लैंड में और अपनी तालीम हासिल कर रहे थे वकालत पढ़ रहे थे बैरिस्ट्री कर रहे थे उस वक्त मोहम्मद अली जिना जिस मकान में रह रहे थे उस मकान मालिकन की जो बेटी थी वो गोरी थी खूबसूरत थी उसने बेानतहा ज्यादा ट्राई की थी मोहम्मद अली जिना पर उनको अपने दाम में फंसाने की मोहम्मद अली जिना क्योंकि इस रोमांटिक नेचर से ही वाकिफ नहीं थे वो थोड़ा फासला रखते थे जज्बाती तो थे नहीं तो उन्होंने वो मोहब्बत उस गोरी की इजहार मोहब्बत को भी ठुकरा दिया था वो बाकी मैंने कवर किया है इस वीडियो के अंदर इस वीडियो को आप बाद में देख सकते हैं इसको इसका लिंक यहाँ पर मौजूद है और एंड ऑफ द वीडियो में इस वीडियो का लिंक लगा दूंगा तो आप वहाँ पे जाके क्लिक करके उस तमाम स्टोरी को भी देख सकते हैं ये इसका थंबनेल है और ये इसका लिंक यहाँ पर मौजूद है तो आप चाहें तो अभी भी जाके देख सकते हैं सन 1915 से मोहम्मद अली जिना की शख्सियत में थोड़ा बदलाव आना शुरू हुआ और इस बदलाव के साथ साथ उन्होंने कुछ अरसे के बाद रतन भाई के वाले सर डेषाह पटेट से उनकी बेटी का हाथ मांग लिया वो वाक्य क्या था वो मैं आने वाली अगली वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि मोहम्मद अली जिना की शख्सियत का जानना हर पाकिस्तानी पर तकरीबन फर्ज़ है वाजिब है क्योंकि वो इस मुल्क के बानियान में से थे वो बबा कौम हैं थे नहीं हैं उनकी शख्सियत को हल्के हल्के एलिमिनेट किया जा रहा है उनके मामल को ग़ायब किया जा रहा है तो इसलिए हमें उनके बारे में उनकी ज़िंदगी के हर पहलू को जानना ज़रूरी है प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर अच्छी तरह देखें समझें ताकि ये किरदार हमारे जहनों से लाशरी तौर पर एलिमिनेट ना कर दिया जाए मोहम्मद अली जना के हवाले से आप जो कुछ होगा वो अगली वीडियो में बताऊँगा पाकिस्तान के हालात बहुत ख़राब हैं आस पास के लोगों को ज़रूर सपोर्ट कीजिए ख़ास तौर पर बैरने मुल्क बैठे हुए पाकिस्तानी हमारे लोगों को फाइनेंशली तौर पर ज़रूर सपोर्ट करें बहुत मामला ख़राब है। और आने वाले वक्त में और ख़राब भी की तरफ ये जा रहे हैं अपना अपने घर वालों का ख़्याल रखिएगा असलकम व बरकातहू